Good evening, everyone. Let's begin the session. So today's session is on unstructured LR trends 2019 to 2021. Now the agenda of the session is we'll discuss some of the points not only related to the trends but also related to how to attempt these questions again. So first thing is obviously we'll see is DILR trends. CAT 2019 to 2021. Then we'll also discuss the unstructured LR में trends क्या चल रहा है. Then we'll discuss the solving approach. So here we'll talk about how you're supposed to solve these questions. Then third thing is the mindset which is required to attempt DILR section. So that is the third thing. And lastly, set selection कैसे करना है वो भी हम लोग discuss करेंगे. So this is the agenda. So I'll start with first one, then the third one, then fourth one, and then we'll go into solving approach. So let's start with DILR trends. So I'll just share something here on your screen. So this is a table I've shared here, everyone. Now here I have given the number of questions from different categories of questions from DILR section which were asked in 2019, 20 and 21. I have also written the number of total questions to give you the idea that concept set type se kitna questions aata hai. Now DI if you see is more or less you get 20% of the questions. Okay, means if there are eight sets तो दो सेट्स आएंगे. इफ देयर आर फोर सेट्स सो यू विल गेट वन सेट फ्रॉम डीआई. सेट थ्योरी वाज नाउ नॉट आस्क्ड इन कैट 2021 बट लास्ट 5-6 ईयर यू गेट सेट थ्योरी के क्वेश्चंस एवरी ईयर वी हैव बीन गेटिंग इट. कैट 2020 स्लॉट 2 वाज एन एक्सेप्शन. Otherwise, we have been getting set theory questions regularly. In fact, we get questions of set theory in QA section also. Structured LR. Okay, so I have written structured LR. So what is meaning of structured LR here is type of LR questions which are means which can be categorized into particular category. But what I mean by that is, let's say a question which is about arrangement of things. A question about let's say the multivariable question which you get that there are four persons from four different cities. Okay, so then I'll still consider that as structured LR. Or let's say we are given that there are eight persons, they belong to three categories and we have to demarcate and find which category which person belongs to. That also I'll cut structured LR. Another type is which have been asked in CAT regularly, means it's not a recent phenomenon but for the last almost 15-20 years is tournaments. So questions related to tournaments. So tournaments, it can be a football tournament, it can be archery tournament where you are given, means and there is a marking scheme or there is a ranking scheme and we have to find what is the rank of someone or rating on someone. That is what I call tournaments. Now although you can understand football tournament or cricket tournament and all those, you know, but still with the structure of the tournament mathematically wo solving karna padta hai. It's mostly quant based reasoning lagta hai. So I'll still categorize it under unstructured LR, but main alag se likh diya. Reason being, it's a significant category. And if you see, 2019 mein ek set aaya tha, 20 mein ek aaya tha, 21 mein do baar aaya hua hai. So it's a significant category. So we should be
सॉल्व फोकसिंग इट ऑन अलॉट. अनस्ट्रक्चर्ड एलआर का मतलब क्या है? द टाइप ऑफ क्वेश्चन विच कैन नॉट बी कैटेगराइज. सो अनस्ट्रक्चर्ड एलआर कैन हैव अ टेबल ऑल्सो, बट द टेबल सॉल्विंग इज नॉट मीन्स बेस्ड ऑन परसेंटेज सॉल्विंग और लेट्स से एवरेज बेस्ड सॉल्विंग. हियर यू नीड टू अप्लाई ब्रेन, यू प्रॉब्ली हैव टू मेक अनदर टेबल एंड यू हैव टू फाइंड द मिसिंग वैल्यूज इन ऑल. ओके, सो दैट इज वॉट आई कॉल्ड अनस्ट्रक्चर्ड एलआर, वेयर so some of the unstructured LR, all the which are based on table, we also solved in advanced DI also. So I'll say advanced DI के जब हम लोगों ने questions कुछ कुछ किए जहाँ पे missing data है something है जहाँ पे दिमाग apply करना है, those can also be categorized under unstructured LR because the type of question which are not straight forward. ना ऐसा नहीं है कि आप question solve कर रहे हैं और जो आपको predefined आपको method पता है वो लगा सकते हैं. तो अनस्ट्रक्चर्ड एलआर इज वेयर यू हैव टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन एंड देन यू हैव टू मे बी मेक द केसेज एंड सॉल्व इट. दैट इज वॉट आई मीन बाई अनस्ट्रक्चर्ड एलआर. सो पहला चीज सबको अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ अनस्ट्रक्चर्ड एलआर हियर, कि अनस्ट्रक्चर का मतलब क्या है, जहाँ पे एक डिफाइंड कैटेगरी से क्वेश्चन नहीं आता कि ब्लड रिलेशन से या सिटिंग अरेंजमेंट से या समथिंग, है ना. इवन इफ अ टेबल इज गिवन इट कैन बी समथिंग एल्स, ना मीन्स इट कैन रिक्वायर अ डिफरेंट टाइप ऑफ कैलकुलेशन. सो गिव मी अ थम्स अप इफ यू अंडरस्टूड व्हाट इज मीनिंग ऑफ अनस्ट्रक्चर्ड एलआर. फर्स्ट थिंग फर्स्ट. ओके थैंक यू गाइज. ओके नेक्स्ट. सो अब इफ यू सी आई जस्ट शेयर द अनदर टेबल हियर. ना Above one is the absolute number of questions asked. The lower table is the percentage weightage of these five categories in DILR section. Now we see the most predominant category is unstructured LR, है ना. तो अनस्ट्रक्चर LR है सबसे ज़्यादा predominant category है. तो हम लोगों को a different type of questions a situation can be given. So how do we prepare for it? It means most of the cases what will happen is this type of question you might not have seen this type of question beforehand. But उसको किस तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, वो हम लोग को थोड़ा सा देखना पड़ेगा. सो हाउ डू वी डील विद इट? सो हाउ डू वी डील विद इट इज दैट हाउ टू डील विद इट या हाउ टू प्रिपेयर फॉर इट. सो प्रिपरेशन का सिंपल फंडा ये है कि व्हेन यू सॉल्व एनी एलआर क्वेश्चन, है ना, इफ यू सॉल्व एनी अनस्ट्रक्चर्ड एलआर एट होम, है ना, इफ इट्स अ न्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन प्रॉब्ली इट विल टेक अ लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ टाइम. इट कैन टेक 15 मिनट्स, सम टाइम इट कैन टेक 30 मिनट्स, ना बहुत डिफिकल्ट है, 45 मिनट्स भी लग सकता है. सो इफ यू आर सॉल्विंग एनी क्वेश्चन फॉर द फर्स्ट टाइम देर आर टू थिंग्स विच आर रिक्वायर्ड, है ना. कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के डी एलआर के लिए टू थिंग्स आर रिक्वायर्ड. वन इज स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ इंफॉर्मेशन. हाउ डू यू स्ट्रक्चर द इंफॉर्मेशन व्हेन यू आर मेकिंग अ टेबल? व्हाट काइंड ऑफ टेबल यू आर सपोज टू मेक, है ना. इट इज लेट्स ए बी सी डी है. तो ए बी सी डी बाय ए बी सी डी बनाना है, ए बी सी डी बाय चार कॉलम बनाना है, ये ए बी सी डी विद कैटेगरीज बनाना है. तो द स्ट्रक्चर विच इज विच कैन make the solving very easy, that is very very important. So that is what first thing which is required to identify and understand. Second thing is, once you understood the structure, you are reading the statement and solving it. Sometimes there is a logic required which helps you to solve the question. So that logic जो हम लोग को required है वो. तो ये दोनों चीज हो गया तो आपका कोई भी अनस्ट्रक्चर्ड एलआर सिंपल है, वो बन जाएगा. अब स्ट्रक्चर्ड एलआर में क्या होता है, द स्ट्रक्चर ऑफ इंफॉर्मेशन इज ऑलरेडी नोन. हम लोग को पता है भाई टेबल अगर बाय मींस ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन था तो किस तरह से हम लोग ट्री बना देंगे. सिटिंग अरेंजमेंट का है तो सर्कल बनाएंगे या फिर एक स्ट्रेट लाइन बना देंगे, है ना. और अगर हम लोग को चार वेरिएबल चार वाला दे रखा है तो हम लोग चार वेरिएबल बना देंगे. उसमें टेबल हम लोग को पता है हाउ हाउ वी आर सपोज टू मेक द टेबल और अ स्ट्रक्चर. सो फर्स्ट थिंग इज स्ट्रक्चर हम लोग सीख गए तो वी नो कि कहाँ कहाँ क्या इंफॉर्मेशन डालना है, आधा काम हो जाए. सेकेंड थिंग इज, तो दिस इज 50% ऑफ द पार्ट. 50% ऑफ पार्ट इसीलिए
दैट इज वाई दैट दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड कि किस तरह से हम लोग इन्फॉर्मेशन को स्ट्रक्चर करें. सेकेंड थिंग इज लॉजिक रिक्वायर्ड, रीड बिटवीन द लाइन, जहाँ पे लिखा है उसका मतलब समझना है ना. तो वो कैसे आएगा, जब आप पढ़ रहे हैं आपको चमकेगा, आइडिया आएगा दिमाग में. नाउ दोनों चीज, बोथ दीज थिंग्स, हाउ डू यू एक्वायर दीज टू स्किल्स, है ना, ये कैसे सीखेंगे, हाउ डू यू नो, है ना. तो व्हेन यू सॉल्व मोर एंड मोर क्वेश्चंस, है ना, विथ प्रैक्टिस यू बिकम बेटर एट अंडरस्टैंडिंग विच स्ट्रक्चर टू यूज एंड विच लॉजिक टू यूज, है ना. तो प्रैक्टिस के साथ में यू गेन नॉलेज, एंड नॉलेज से यू बिकम, तुम्हारे विजडम आ जाता है हम लोग, मैं बोलूँगा इसमें विजडम आ जाता है कि इसको इस तरह से करेंगे, इसको इस तरह से करेंगे ना, बिकॉज देर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल, है ना. सो विजडम आ जाता है कि किस तरह से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे ना. विजडम आने के लिए नॉलेज आना चाहिए, नॉलेज आने के लिए यू नीड टू रिमेम्बर. तो जितना भी आपने DILR सेट सॉल्व किया है, स्पेशली अनस्ट्रक्चर्ड वाला, यू शुड बी रिमेम्बरिंग दोस, है ना. आपको याद होना चाहिए कि भाई ये इस टाइप का क्वेश्चन है, इसमें ऐसा करेंगे, है ना, इसमें टूर्नामेंट का क्वेश्चन है, इसमें हम लोग इस तरह से इंफॉर्मेशन बनाएंगे, है ना. उसमें भी कुछ लॉजिक दे रखा है, 5 लोगों का सम है ना, उसमें से 3 एंट्री मिसिंग है, उसमें भी दे रखा है कि द एंट्री कैन रेंज फ्रॉम 1 to 5, सो यू कैन मेक केसेस, है ना. सो यू शुड बी नोइंग फर्स्ट ऑफ ऑल कि इंफॉर्मेशन का स्ट्रक्चर कहना कैसे करना है. सेकंड थिंग इज कि हम लोग को 5 एंट्री मिसिंग है, उसमें से सबका कैट मीन्स रेंज दे रखा है, तो वी शुड बी कंफर्टेबल इन मेकिंग दोज केसेज ऑल्सो, कि इसमें क्या क्या केसेज बन सकता है, 2 या 3, एंड उसमें हिडन ट्रायल करके हम लोग अकॉर्डिंग टू इन्फॉर्मेशन वी कैन क्लोज द केसेज. सो दिस इज समथिंग विच यू हैव टू डेवलप ओवर द पीरियड, तो यू डेवलप ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. नाउ वॉट इज अ गुड नंबर ऑफ क्वेश्चन, है ना, कि जितना आप कितना सेट कर लोगे तो आपका डिसेंट ये मैं पेडिग्री बन जाएगा. तो आई से कि इफ यू सॉल्व अराउंड 200 सेट्स ऑफ DILR, यू हैव दैट मीन्स 200 सेट्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, है ना. ऐसा नहीं है कि, है ना, मीन्स सिटिंग अरेंजमेंट के 200 क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो फिर तो कोई फायदा नहीं, है ना. अलग अलग टाइप के अनस्ट्रक्चर्ड के, है ना, अलग अलग सिचुएशन के क्वेश्चन 200 टाइप सॉल्व कर लिया, देन आई थिंक यू आर इन अ वेरी गुड स्पेस टू अंडरस्टैंड विच स्ट्रक्चर टू अप्लाई एंड विच लॉजिक टू सॉल्व, है ना. तो सबको ही अंडरस्टूड, हाउ डू यू गेन दिस स्किल, यस नो, गिव मी अ थम्स अप इफ यू अंडरस्टूड कि करना क्या है ना. चलिए, वेरी गुड गाइज. नाउ ऑल दो आई हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस मीन्स लास्ट ईयर, लास्ट टू लास्ट वीक फील्ड कैट का जब हम लोगों ने एनालिसिस किया था, बट आई डिस्कस इट वंस मोर, वंस अगेन, दैट DILR सेक्शन जैसे है ना, आई टेल यू, तो ओवर द इयर्स DILR से आई अपियर फॉर कैट इन 2008, तो उस समय 5 DILR के सेक्शन सेट थे. गुड थिंग वॉज वी डिड नॉट हैव द टाइम लिमिट पर सेक्शन, है ना. उस समय 2.5 घंटे का पेपर होता था, तीनों सेट एक साथ कर सकते थे जैसे जैट में होता है. सो आई रिमेंबर देयर वर 5 सेट्स. आई स्टार्टेड फर्स्ट सेट, आई कुड नॉट सॉल्व, आई सेकेंड सेट आई कुड नॉट सॉल्व, देन थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ सेट आई कुड सॉल्व, एंड दैट्स द रीजन आई कुड कट क्लियर द कट ऑफ, एंड मेरा आई एम अहमदाबाद में हुआ. सो समटाइम मीन, सो यू हैव टू हैव वेरी गुड स्ट्रेटजी टू मेक श्योर दैट इवन इफ यू आर नॉट एबल टू सॉल्व अ पर्टिकुलर सेट, यू शुड नॉट बी गेटिंग सेंटी एंड ऑल, ना, यू शुड बी फोकसिंग ऑन द प्रोसेस. सिमिलरली आई टेल यू ना, वेन मीन्स वी राइट कैट ना मीन्स ऑलमोस्ट एवरी ईयर ना. तो अराउंड 4 ईयर्स, 2 या 3 ईयर्स बैक, 2018 और 2019 आई वॉज राइट मीन्स अगेन, उस समय लिख रहे थे. तो आई रिमेम्बर वॉट हैपेंड वॉज, सॉल्व कर रहे थे ना, 1 घंटे का पेपर था. फर्स्ट 40 मिनट्स आई कुड सॉल्व 4 सेट्स, ना 35 मिनट्स में, 1 घंटे में 35 मिनट्स में 4 सेट्स हो गए एकदम, विच इज़ वेरी गुड. लास्ट 25 मिनट्स में मैं स्ट्रगल करता रहा, मेरे से एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा. सो थिंग इज इन बोथ द केसेस व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे हियर इज, इट कैन हैपन कि स्टार्टिंग में नहीं बन रहा है, एंड में नहीं बन रहा है, डजेंट मैटर व्हाट हैपन, व्हाट शुड मैटर इज यू आर एबल टू सॉल्व क्वेश्चन जो आपके हिसाब से आपसे बन सकते.
तो 99.5 लाना इज वेरी डिफिकल्ट इन DILR, बट आई से 95 9 से लेके 95 98 लाना इज नॉट वेरी डिफिकल्ट. यू नीड टू हैव मीन इवन इफ यू टेक वन रॉन्ग स्टेप यू कैन ऑलवेज कम बैक, बट हायर साइड में जाने में दिक्कत हो जाता है. रीजन बीइंग इफ यू मेक वन रॉन्ग स्टेप देन समबडी एल्स इज डूइंग दैट करेक्टली एंड इन अ कॉम्पिटेटिव एनवायरमेंट थोड़ा सा खराब चल जाएगा तो लोग उसमें एडवांटेज ले लेंगे. तो जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, तो मैंने लास्ट टाइम भी ये डिस्कस किया था, आई एम डिस्कसिंग इट अगेन, कि परसेंटाइल लाना डिफिकल्ट नहीं. DILR सेक्शन में स्कोर लाना डिफिकल्ट होता है, परसेंटाइल लाना डिफिकल्ट. ठीक है, ओवर द ईयर इफ यू सी 90 परसेंटाइल लाना है, यू हैव टू स्कोर अराउंड 1/3, है ना. 2018 में और कम था ना, 28 28 था, मतलब ओनली ऑलमोस्ट आपको 1/3 भी नहीं, 30% से भी कम लेके आना था स्कोर तब होता. ठीक है, तो दिस इज समथिंग विच इज ओवर द पीरियड मीन्स पीरियड ऑफ एंड 30 से 33% लाओगे तो 90 परसेंटाइल आएगा, 40% के अराउंड लेके आओगे तो आपको जो है 95 परसेंटाइल आ जाएगा, 50% स्कोर करोगे तो 99 आएगा. सो दिस इज द ट्रेंड विच इज देयर फॉर लास्ट ऑलमोस्ट 5 6 ईयर्स ना, तो मतलब 2017 से तो है ही, है ना. तो अब इसमें हम लोगों को क्या ध्यान रखना है कि बस सिंपली हम लोगों को वी आई नीड टू पिक क्वेश्चन, है ना, कि कौन कौन से क्वेश्चन कितना कितना करना है. सो इट मे हैपन दैट अनस्ट्रक्चर्ड LR को शायद आप छुए ही नहीं, है ना, एंड यू सी अ DI का क्वेश्चन और मे बी सी स्ट्रक्चर्ड LR का क्वेश्चन विच यू आर कंफर्टेबल विथ, सॉल्व दोज फर्स्ट, है ना. बट इफ यू सी अनस्ट्रक्चर्ड का LR का क्वेश्चन एंड यू आर रीडिंग इट एंड यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग देन ऑब्वियसली गो फॉर इट ना. सो देर इज ओके, बट अनस्ट्रक्चर्ड LR में देर इज अ रिस्क इन्वॉल्व, है ना, तो रिस्क इन्वॉल्व है इसीलिए थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है. तो वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे आज के सेशन में कि उस रिस्क को कैसे मिनिमाइज करेंगे और रिस्क क्या है, कहाँ पे है, किस तरह से. तो इससे आइडिया लग रहा है सब कोई, वॉट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज 80 परसेंटाइल लाना है ना यहाँ पे. मीन्स 80 परसेंटाइल मतलब इस केस में 8 क्वेश्चन थे 1 घंटे में, ये भी 6 मान लो 5 क्वेश्चन. ठीक है, 90 परसेंटाइल के लिए इफ यू सी अराउंड 11 क्वेश्चन, 7 7 क्वेश्चन. ओके, इधर 13 क्वेश्चन 95 के लिए, इधर 8 क्वेश्चन 8 क्वेश्चन. तो आपको 40 मिनट में 8 क्वेश्चन करना है, नॉट अ बिग डील. मतलब मोस्टली यू हैव टू सॉल्व 2 सेट्स, है ना, अगर लास्ट 2 साल का पीरियड देखे, लास्ट 2 साल के हिसाब से 2 सेट्स. ठीक है, यहाँ पे इफ यू सी यू आर नाउ यू आर हेडिंग टूवर्ड्स 3 सेट्स कैटेगरी, 3 सेट्स अटेम्प्ट करना है, उसमें एक दो गड़बड़ हो गया तभी, एक दो क्वेश्चन तब भी चलेगा. तो इफ यू सी केवल 2 सेट करने हैं, 8 क्वेश्चन करने, तो बहुत बड़ा चीज़ नहीं है ना. हम लोग आराम से इजी वाला पिक करना बहुत जरूरी है. तो सिलेक्शन स्ट्रेटजी जो है वो आई जस्ट रीकैप, आई डू अ स्मॉल रीकैप ऑफ सिलेक्शन स्ट्रेटजी ऑल्सो, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया दैट हाउ डू वी सेलेक्ट सेट व्हेन वी आर सॉल्विंग DILR. मीन्स DILR सेक्शन में आपको एग्जाम में किस तरह से करना है एंड किस तरह से हम लोग को अटेम्प्ट करना होता ताकि हम लोग अच्छे से कर पाए. तो एवरीवन आई जस्ट ये बड़े वाले पे नहीं जाते, भी छोटे वाले पार्ट हो जाते हैं यहाँ पे ना सब कोई. हाउ टू आइडेंटिफाई विच सेट टू सॉल्व, रीड द सेट फॉर 2 मिनट्स. ठीक है, इफ यू हैव सीन सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन नो, देन मोस्टली आपसे वो नहीं बनेगा, है ना, बिकॉज नया टाइप का क्वेश्चन है ना, आपको आइडिया नहीं है, तो आई से छोड़ो. ठीक है, सो सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन का मतलब क्या है कि आप यू आर रीडिंग इट एंड यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग, ना, यू आर गेटिंग द आइडिया, ओके ये समझ में आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, तब कर लो. ठीक है, डेटा लुक ओवरवेलमिंग इवन इफ यू सॉल्व सिमिलर स्टेप. ओवरवेलमिंग का मतलब है पढ़ रहे हो और समझ में ही नहीं आ रहा है, देन बॉस दिस इज समथिंग विच इज अ बिगेस्ट रेड फ्लैग. तो इसको तो पक्का से, ये तो चाहे
आपको देखा होगा और नहीं देखा होगा, पढ़ रहे हैं और दिमाग से ऊपर से जा रहा है, तो उसको तो छोड़ ही देना है, ठीक है। तो दिस इज अ सिंपल रूल, है ना। तो अब जैसे जैसे आप अभी अभी यू माइट बी इन अ स्टेज कि आपको एक सेट ही ईजी लगे, जिस कैटेगरी वाला है ये जो है ना सॉल्वेबल, आपको एक ही सेट लगे तो उसको अच्छे से करने का है। इफ यू सॉल्व वन सेट करेक्टली, है ना, यू कैन सी विद वन करेक्ट सेट ऑल्सो अकॉर्डिंग टू अबो कैटेगरी मीन्स ये आप 70% अभी ले गया ना। अगला नेक्स्ट टारगेट क्या, अगला 2-3 महीने में और प्रैक्टिस कर लो, जो मैं बोल रहा हूँ 200 का टारगेट है तो प्रॉब्ली 100 कर लोगे। नाउ यू विल बी इन अ बेटर पोजिशन कि 2 सेट्स में आप अटेम्प्ट कर सकते हो। एंड इफ यू आर एबल टू आइडेंटिफाई एन ईजी वन, देन ऑब्वियसली यू विल गेट लॉट ऑफ टाइम टू सॉल्व रिमेनिंग वन, है ना। 40 मिनट से आपने ईजी वाला एक सेट सॉल्व कर लिया या कुछ भी लग रहा है, वो 10-12 मिनट में कर लिया, 15 मिनट में कर लिया, यू आर 25 मिनट्स नाउ, यू कैन जस्ट नॉक जो लग रहा है बाकी बचे हुए 3-4 सेट में, जो भी लग रहा है कि ओके ये दिस इज इजी वन और समथिंग, है ना, उस पर आराम से यू कैन स्पेंड टाइम एंड थिंक एंड सॉल्व, सो इट शुड नॉट बी अ बिग डील, है ना। तो दैट इज द हाउ यू नीड टू डू, ठीक है। नाउ ओके, और सबसे पहले द स्टार्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट। सो व्हेन यू सी क्वेश्चन पेपर रीड इन अ सिंगल व्यू मोड, सिंगल व्यू मोड का मतलब क्या है, दिस ऑप्शन है ना, मॉक टेस्ट में भी रहेगा, आपका कैट के पेपर में रहेगा, होल पेपर व्हेन यू आर राइटिंग दी मॉक टेस्ट इन ऑन लैपटॉप यू कैन जस्ट सी द सिंगल पेपर फॉर्मेट में, देन यू कैन सी सारे के सारे सेट, 4 या 5 जो भी सेट्स है वो आप उसको देख सकते हैं। अब उसमें से देख लो कि भाई ये वाला ठीक लग रहा है, ये वाला ज़्यादा पहले ही खराब लग रहा है, तो जस्ट ग्लांस थ्रू इट 4-5 मिनट्स में एंड जस्ट सी कि विच सेट यू विल स्टार्ट विद आउट ऑफ दोज 5, 4, 5, 6 सेट्स कौन से आप स्टार्ट करोगे, डिपेंडिंग ऑन। नाउ दिस ईयर विल गिव यू डिफरेंट वर्जन्स ऑफ मॉक टेस्ट। लास्ट ईयर कैट में देर वर ओनली 4 सेट्स इन DILR, द पैटर्न वॉज 20 एंड 22 क्वेश्चंस। दिस ईयर वी आर एज्यूमिंग दैट अगर 3 घंटे का पेपर होगा तो अगेन द ओल्ड पैटर्न ऑफ 34, 32, 34 माइट कम, सो विल हैव ऑल द वेरिएशन इन पिक्चर इस साल। बट क्वेश्चन को पेपर में देखो उस मोड में, और जो 4 में से 2 कौन सा है या 5 में से 2 कौन सा, वो आइडेंटिफाई कर लो एंड देन सॉल्व। एक और रेड फ्लैग द थिंग विच आई ऑल्सो टॉक्ड अबाउट कि आई मीन्स व्हेन आई वॉज अपेयरिंग फॉर कैट 2008 एंड मैं 2 सेट में से नहीं बने फिर सॉल्व कर पाया, बिकॉज आई कुड डू दिस। सॉल्व करना स्टार्ट किया, 5 मिनट हुआ, देन यू नीड टू, अब 5 मिनट जनरली टाइम यू यू कैन नॉट आइडेंटिफाई द टाइम और यू कैन नॉट थिंक ऑफ द टाइम, सो व्हाट यू नीड टू डू यू आर सॉल्विंग इट, अगेन सॉल्व कर रहे हो क्वेश्चन दिमाग में आ रहा है, एकदम ऐसे लिख रहे हो बराबर बराबर, है ना, यू आर राइटिंग इट डाउन, यू आर मेकिंग द टेबल, यू आर पुटिंग द एंट्रीज, है ना, एंड यू हैव रेड दोज 5, 6 स्टेटमेंट्स। नाउ यू आर फीलिंग एक राउंड हो चुका है कि बॉस अभी तो बहुत लफड़ा है, 20% भी एंट्री नहीं हुआ है और मेरे को लग रहा है ये अभी बहुत ज़्यादा हो जाए बचा हुआ है, देन प्रॉब्ली यू नीड टू स्टॉप एंड देन गो टू अदर सेट। अगर आप कर रहे हो, आपसे 60-70% ऑफ द चीज़ें हो चुकी है, 80% ऑफ द चीज़ें हो चुकी है, थोड़ा ही चीज़ बाकी है, तो मे बी एक और राइट्रेशन मारोगे तो आपसे बन जाएगा। सो दैट फीलिंग अगेन, हाउ डू यू अंडरस्टैंड दिस फीलिंग कि ये आपसे बनेगा या नहीं बनेगा और 5 मिनट में, दैट ऑल्सो कम्स विद द विजडम ऑफ सॉल्विंग दोज 150 सेट्स। तो आप जिस तरह से प्रैक्टिस करते रहोगे, तभी खुद से जब घर पे प्रैक्टिस करो तब आप आइडेंटिफाई करो, तब भी ये सेम अप्रोच लगाओ, है ना, कि ये सो इफ यू डू दैट ऑटोमेटिकली यू आर एबल टू अंडरस्टैंड विच सेट इज इजी फॉर यू, विच सेट इज डिफिकल्ट फॉर यू, विच सेट इज मॉडरेट फॉर यू, सो दैट इज समथिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। सो वो आप पढ़े फिर उसके बाद में अटक रहे हो, मैं वॉट आई डू इज इफ आई फील मैं अटक रहा हूँ, अटक गया और मैं एकदम अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा आगे क्या करेंगे, क्या लॉजिक लगाए, देन आई जस्ट थिंक कि दिस इज द टाइम टू रिंग थिंक द स्ट्रेटजी वेदर शुड आई कंटिन्यू विद दिस क्वेश्चन ऑन, है ना। मोस्ट ऑफ द केसेज में आई डोंट कंटिन्यू विद द क्वेश्चन, बिकॉज अगर मेरे से गुस्से में बन जाता तो बन ही देता हूँ, है ना,
अगर दिमाग लग रहा है तो लग ही जाएगा, नहीं तो नहीं लगेगा। अगर मैं देना भी चाहता हूँ तो आई विल गिव जस्ट वन मोर मिनट एक्स्ट्रा, नॉट मोर देन दैट। रीजन बींग, इफ आई वो एज आई टोल्ड यू ना अर्लियर, ये वो दलदल है कि आप 5 मिनट बिता चुके हो और फड़फड़ाओगे तो नीचे धसते जाओगे, है ना। तो यू डोंट हैव टू, दिस इज ना वो क्विक सेंड है, क्विक सेंड में फंसने का नहीं है ना, उससे बाहर निकलने का। बाहर निकले कैसे, बाहर कैसे निकलते, इफ़ यू हैव सीन अ वीडियो समथिंग और सीन टेक्निक्स टू इट, यू हैव टू कीप योर सेल्फ काम कंपोज, यू विल नॉट फॉर गो इन साइड, देन स्लोली एंड स्लोली विथ पेशेंस यू कम आउट। सिमिलरली इफ यू कीप योर सेल्फ काम, यू मूव आउट ऑफ दिट सेट, गो टू अदर सेट, कीप योर फोकस्ड अगेन एंड स्टार्ट अफ्रेश इन अ न्यू क्वेश्चन, देन यू आर गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। सो वो नेगेटिविटी जो है क्वेश्चन को नहीं बनने से उसको हटा देना है और फिर अच्छे से। तो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट इज ना, इट्स काइंड ऑफ ना जो इट्स जो भी है, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में अच्छा करना, स्पेशली कैट टाइप के DILR सेक्शन में, इट्स मतलब माइंड सेट इज मोर इम्पॉर्टेंट कम्पेयर टू दी स्किल्स ना। माइंड सेट जो है वो आपका बहुत अच्छे से होना चाहिए, है ना। एंड अगर आपका माइंड सेट सही है हमेशा, मीन्स वो तो कर लोगे। सिमिलरली कैन, ओके, तो यहाँ पे अगर लग रहा है बन जाएगा तो बनाइए, ठीक है, एंड देन बन जाएगा फिर आराम से, ठीक है, बढ़िए। और कौन सा फेमिलियर सेट है, तो दिस होल सिस्टम शुड बी, इट शुड बी ना वेरी सिस्टमेटिक प्रोसेस रादर देन, मीन्स बहुत ही रिजिड प्रोसेस नहीं होना चाहिए, सिस्टमेटिक प्रोसेस। तो आई होप आई मीन्स आई गिव यू प्रेटी क्लियर आइडिया दैट हाउ यू आर सपोज टू अटेम्प्ट दीज DILR का सेट्स एंड एवरीथिंग। एवरी वन मीन्स इफ यू अंडरस्टूड लेट मी नो, है ना। समझ में आया सबको ही किस तरह से करना है, क्या करना है। चलिए, ओके, थैंक यू गाइज, थैंक्स फॉर इन्फॉर्मेशन। नाउ विद टाइम परमिटिंग आई ट्राई टू सॉल्व टू और थ्री सेट्स फ्रॉम कैटलॉग 1920, है ना। तो जस्ट टू गिव यू एन आइडिया किस किस टाइप के डिफरेंट अनस्ट्रक्चर्ड LR के सेट होते हैं और उसमें हम लोगों को क्या सोचना है ना। तो मैंने दो तीन अलग अलग टाइप के सेट्स रखे हैं ना। तो लेट्स स्टार्ट एवरीवन, जस्ट तो हम लोग पढ़ेंगे ये सारे सेट और साथ ही साथ सॉल्व करते रहेंगे। तो यू जस्ट हैव टू स्टे विद मी इन टर्म्स ऑफ फोकस एंड अटेंशन। कैट 1920 के क्वेश्चन है, तो इफ़ यू वॉन्ट आई कैन शेयर दिस सेट्स लेटर, बट मोस्टली इट्स अबाउट द माइंड सेट एंड हाउ यू आर सपोज टू डील विद दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, है ना। सो एवरी वन, इज इट विजिबल ऑन योर स्क्रीन, क्लियरली विजिबल है दीज क्वेश्चन। तो सब कोई, लेट्स स्टार्ट। सो आई रीड द क्वेश्चन फर्स्ट अगेन, इन इफ यू हैव सॉल्व दिस अर्लियर देन यू कैन फोकस ऑन हाउ वी आर थिंकिंग, डेवलपिंग द थिंकिंग, है ना, अप्लाइंग द थिंकिंग प्रोसेस वेल सॉल्विंग द क्वेश्चन, ठीक है। चलिए, तो अप्रोच हम लोग देख रहे हैं सब कोई, एवरीवन लेट्स स्टार्ट। सो सिक्स प्लेयर्स TUW, ओके, आई एम नॉट राइटिंग डायलॉग पहला, ये सब ने पढ़े नहीं रहे, तो हम लोग दिमाग भी ऐसे चलना चाहिए। TUW XYZ कम्पीटेड इन एन आर्चरी टूर्नामेंट, टूर्नामेंट हैड थ्री कंपल्सरी राउंड, राउंड 1 to 3, ओके, समझ में आ रहा है ना। तो सब कोई, यू आर रीडिंग एंड यू आर जस्ट थिंकिंग, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, वो खुद से खुद बात करते जा रहा हूँ। इन ईच राउंड ई एवरी प्लेयर शॉट एन एरो एट अ टारगेट, तीन राउंड में समय तीन तीन चांस मिला होगा, हिटिंग द सेंटर ऑफ द टारगेट कॉल्ड बुलजाई, फेच 5 पॉइंट्स, ठीक है, मतलब सेंटर मार रहा तो 5 मिल रहा है। ओनली अदर पॉसिबल स्कोर्स आर 4, 3, 2, 1, मतलब या तो 1, 2, 3, 4, 5 मिलेगा स्कोर, ठीक है। एवरी बुलजाई स्कोर्स इन फर्स्ट थ्री राउंड गिव्स अ प्लेयर वन एडिशनल चांस टू शूट इन द बोनस राउंड, मतलब 5 आया तो एक और राउंड मिलेगा, मतलब एक और चांस। तो अगर तीनों में 5-5 आया तो 4-5 मीन्स 3 राउंड एक्स्ट्रा मिलेंगे, एक में 5 आया तो 1 राउंड एक्स्ट्रा मिलेगा। द पॉसिबल स्कोर्स इन 4, 6, 4 to 6 वर आइडेंटिकल टू फर्स्ट थ्री, मतलब 1, 2, 4, 5 आ सकता है, ठीक है। तो अब प्रेटी मच क्लियर है कि अगर किसी ने 5 किया तो एक बार 5 किया तो 1 राउंड एक्स्ट्रा खेलेगा, 2 बार 5 किया तो 2 राउंड एक्स्ट्रा खेलेगा, 3 बार 5 किया तो 3 बार एक्स्ट्रा खेलेगा। अ प्लेयर्स टोटल इन दिस टूर्नामेंट वॉज द सम ऑफ हिज और हर स्कोर इन ऑन द ऑल द राउंड प्लेड बाई हिम और हर,
सबका सम करना है. द टेबल बिलो प्रेजेंट द पार्शियल इन्फॉर्मेशन ऑफ द पॉइंट स्कोर बाई प्लेयर्स आफ्टर कंप्लीशन ऑफ द टूर्नामेंट इन द ओके. तो कुछ कुछ चीज़ें एंट्री है, कुछ कुछ नहीं है. इन द टेबल एन पी मीन्स प्लेयर डिड नॉट पार्टिसिपेट, ओके, मतलब उसको मिला ही नहीं चांस है ना. वाइल हाइफन मीन्स द प्लेयर पार्टिसिपेटेड बट स्कोर इज मिसिंग, ओके कूल दैट्स इट. तो एवरी वन दिस इज समथिंग विच वी ऑलरेडी नो, है ना, हम लोग को समझ में आ गया है. ठीक है, सो चलिए स्टार्ट करते हैं. यहाँ पे एवरी वन, तांजी एक राउंड एक्स्ट्रा खेला है तो हम लोग ये बोल सकते हैं भाई इसको इनमें एक बार पांच आया होगा. ठीक है, बाकी दो का हम लोग को पता नहीं. ठीक है, उमजा ने दो राउंड एक्स्ट्रा खेला तो दो बार पांच आया होगा और एक बार का पता नहीं. ठीक है, वांगडू जो है उसको पांच से कम है सब में एवरीवन, क्योंकि इसने एक भी एक्स्ट्रा नहीं खेला है तो बेचारा दो मीन जब जितना भी है उतना है, मतलब एक दो, मतलब एक दो तीन चार. ठीक है, जायला, जायला ने सारे खेले हुए हैं, इसका मतलब हम लोग लिख सकते हैं भाई इसको पाँच पाँच, तो जायला को पाँच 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 आ जाए. ठीक है, योनिता ने एक राउंड एक्स्ट्रा खेला है, मतलब दोनों बचे हुए में से एक बार पाँच आएगा, एक मिसिंग. तो जो जो मिसिंग है ओके, इसमें भी एक तो पता है तुम लोग, ऊपर वाले में भी एक तो पता है, तो आई एम जस्ट राइटिंग जो मिसिंग है उसके लिए मैं लिख रहा हूँ. ठीक है, इसमें एक मिसिंग है, ये वाला हम लोग को नहीं पता. ओके, जेनेका को दो बार पांच आया तो इन दोनों में से भी पांच पांच रहेगा और एक मिसिंग है, इसके बारे में हम लोग को थोड़ा सोचना. तो हम लोग के पास में मिसिंग एंट्रीज तो बहुत सारा है, बट हम लोग को ये पता है कि भाई पाँच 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 ऐसे कुछ करके आ रहे लोग को नौ बार पाँच आ रहा है और वो कहाँ कहाँ फिट करना है हम लोग को देखना है. तो हम लोग के पास मीटिंग मिसिंग एंट्रीज 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 एंट्रीज मिसिंग है, जिसमें से हम लोग को छः बार पाँच पाँच आ रहा है, बाकी जो बार है वो कुछ डैश डैश है, वो हम लोग को देखना पड़ेगा. सब कोई एवरीवन, तो दिस इज व्हाट वी नो, नाउ लेट्स सॉल्व एवरीवन. ठीक है, चलिए अब तांजी, उमजा एंड योनिता हैड सेम टोटल स्कोर. सो अब देखो तांजी को कितना स्कोर होगा, एक बार पाँच है, एक बार चार है, एक बार पाँच है और एक बार नहीं पता है. तो आई कैन से तांजी इज, लेट्स से उसको एक राउंड में एक्स आया, इसको एक्स बोल देते, तो इसको कितना आ जाएगा 14 प्लस एक्स. ठीक है, उमजा को हम लोग देख रहे हैं 1 2 दो बार पाँच पाँच आया और एक मिसिंग स्कोर को वाई बोल देते, तो उमजा का है 13 प्लस वाई. ठीक है, फिर कौन है भाई, योनिता, योनिता का क्या है 3 3 एक बार पाँच है और एक और मिसिंग है, तो इसका भी क्या है, योनिता का भी 13, इसको भी वाई बोल देते 13 प्लस वाई. सो फ्रॉम हियर व्हाट वी कैन से इज, दोनों को इक्वेट करेंगे इक्वल हो जाएगा, है ना, कि y इज इक्वल टू एक्स प्लस. ठीक है, तो जो x जो मिसिंग है तांजी का वो है वो y से एक कम, मतलब y से एक कम है. ठीक है, ओके, तो यहाँ पे हम लोगों ने ये पढ़ लिया, इसके हिसाब से ये इन्फॉर्मेशन निकाल लिया है. टोटल स्कोर्स ऑफ ऑल प्लेयर्स एक्सेप्ट वन वर इन मल्टीपल ऑफ थ्री, तो सबके स्कोर मल्टीपल ऑफ थ्री है. अब देखिए तीनों के मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए बॉस. तो अगर x 4 हो जाएगा, देखो क्या क्या हो सकता है, तीनों को 4 होने में ये होने के लिए, या तो x 4 हो जाए, ठीक है, x 4 हो जाएगा तो y 5 हो जाएगा, विच इज़ नॉट पॉसिबल बिकॉज 5 का तो हम लोग का पता है कि इतनी बार आएगा, तो y 5 के नहीं हो सकता. दूसरा ऑल्टरनेटिव क्या है, x कितना हो जाए 1, तो y 2 हो जाए, विच इज़ द ओनली पॉसिबिलिटी. सो आई विल राइट दिस x इज 1, y इज 2. सबको ये बुझल एवरीवन, पॉइंट नंबर टू, क्योंकि तीनों का स्कोर जो है दैट शुड बी इन मल्टीपल ऑफ थ्री, बिकॉज एक को छोड़ के सब कुछ है, ये तो तीनों का जोड़ी है ना, ये तीनों का जोड़ी है, तीनों का स्कोर कितना होना चाहिए, मल्टीपल ऑफ थ्री में होना चाहिए स्पर्श. तो दिस थ्री स्कोर शुड बी इन मल्टीपल ऑफ थ्री. मल्टीपल ऑफ थ्री के लिए एक्स कैन बी 4, ओके, इफ एक्स इज 4 वाई विल बी 5, बट इफ यू सी वाई हम लोग 5 जो है ना, क्या चीज़ किस तरह से आया, आई एम नॉट गेटिंग इट,
वाई दोनों में कैसे आया, दोनों का सम सेम होगा ना, तामजी उमजा योनिता हैड सेम टोटल स्कोर, तो हम लोगों ने सम किया, ये 13 आया और एक मिसिंग एंट्री है, तो दोनों का वैल्यू सेम है तो 13+y होना चाहिए इसीलिए, ठीक है। 5 नहीं हो सकता वाई, वाई बिकॉज हम लोग 5 हो जाएगा तो एक एक्स्ट्रा राउंड मिलता है विच इज ऑलरेडी फिक्स्ड, सो दैट्स द रीजन वाई कैन नॉट बी 5, वाई कैन ओनली बी 2, सो दैट्स द रीजन एक्स इज 1 वाई इज 2। ओके तो ये हम लोगों ने फिक्स कर लिया एवरीवन, कूल। तो यहाँ पे एक बार 5 आएगा एक बार 1 आएगा। नेक्स्ट, टोटल स्कोर वॉज 1 मोर देन डबल ऑफ द लोएस्ट स्कोर। नाउ टोटल स्कोर बॉस जो है वो ऑब्वियसली जायला का होगा ना, तो जायला इज व्हाट 21 प्लस, लेट्स कॉल इट ए, 21 प्लस ए। ओके, सबसे कम स्कोर आप इन तीनों का तो 15 15 हो गया है योनिता। ओके जेनेका का ज़्यादा होगा ऑब्वियसली, ठीक है 20 से ज़्यादा है, तो सबसे कम वांगडू है, मिस्टर वांगडू जो है उसका स्कोर कितना है हम लोग को नहीं। अब लुक एट दिस ए, सब कोई दिस ए कैन बी व्हाट ए, अब हाई स्कोर वाज 1 मोर देन डबल, दैट मींस एक्स का टोटल स्कोर इज एन ऑड नंबर, डबल प्लस 1 मतलब ऑड नंबर है, सो व्हाट आर द पॉसिबल वैल्यूज ऑफ ए, ए कैन बी आइदर 2 और 4, सबको ये समझ में आया, वेरी गुड सनिधि, है ना, तो या तो 4 होगा या 2 होगा ना, 0 तो हो नहीं सकता, 6 भी नहीं हो सकता है ना, 3 हो जाएगा तो इवन हो जाएगा, 5 हो जाएगा तो इवन हो जाएगा, 1 भी होगा तो इवन हो जाएगा। इफ आई पुट 2 देन एक्स विल बी 23, उस केस में डब्ल्यू विल बी, अब क्या है 23 इज डबल प्लस 1, तो माइनस 1 करेंगे 23 से तो 11 हो जाएगा, 22 आएगा डिवाइड बाय 2 11। एक्स अगर ए 4 है तो एक्स इक्वल टू 25, डब्ल्यू हो जाएगा 12। नाउ एवरीवन वी हैव टू रीड पॉइंट नंबर 2 अगेन, टोटल स्कोर्स ऑफ ऑल प्लेयर्स एक्सेप्ट 1 वर इन मल्टीपल्स ऑफ 3, सो दिस केस इज नॉट पॉसिबल, वाई बिकॉज एक्स भी मल्टीपल ऑफ 3 नहीं है एंड डब्ल्यू भी मल्टीपल ऑफ 3 नहीं है, मतलब दिस इज दी शर्त, इसका मतलब मिस्टर वांगडू को स्कोर कितना होगा 4 4 4, ठीक है, और हम लोग का ए का वैल्यू भी आ गया 4। सबको ये अंडरस्टूड दिस पार्ट है ना, जनेका भी, जनेका का मैक्स नहीं हो सकता देख लो एक बार ना, क्योंकि जायला का इन 5 में 21 है, ठीक है, जनेका का 20 है प्लस समथिंग, इसीलिए है ना, तो जनेका कैन स्कोर 1, उस केस में तो ऑब्वियसली नहीं होगा, 3 के केस में है ना जायला का स्कोर जो है हम लोगों को उसमें 2 करना पड़ेगा, ठीक है, 5 तो हो ही नहीं सकता जनेका का, तो 3 हो सकता है या 2 हो सकता है, तो 3 जो है अगर हम लोग का जो है ए का वैल्यू कैन बी 2 और 4 ओनली, इफ आई एम पुटिंग ए इक्वल टू 2 देन जायला विल बी 23 है ना, जने का मैक्स कैन रीच 23, दैट्स द रीजन जने का विल नॉट बी पॉसिबल। ओके ओके दैट्स इट, यहाँ पे हो गया, नंबर ऑफ प्लेयर्स हिटिंग बुलजा इन सेकेंड राउंड वॉज डबल दैट ऑफ राउंड 3, तो नंबर ऑफ बुल्सआई एवरीवन इफ यू सी इज 1 2, जितना राउंड 4 5 6 में स्कोर्स है दीज आर द नंबर ऑफ बुल्सआईज, सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो 9 बुल्सआईज है राउंड 1 2 3 में, दैट्स द रीजन पीपल आर गेटिंग चांस इन राउंड 4 5 6, तो नंबर ऑफ बुल्सआईज ऑफ दीज 3 इज 9, राउंड 1 2 3 में बुल्सआईज कितना है, दिस इज 9, ठीक है। अब चॉइसेस पॉइंट क्या हो सकता है, राउंड 2 में डबल ऑफ 3 है ना, तो अगर एक बुलजाई है तो यहाँ पे 2 हो सकता है ना, राउंड 2 और 3 का हम लोग कंपेरिजन करते हैं, तो 1 केसेस यहाँ पे 1 है तो यहाँ पे 2,
अदर केस यहाँ पे टू बुल्स आई, तो यहाँ पे फोर, थ्री बुल्स आईज हो नहीं सकता क्योंकि सिक्स राउंड्स नहीं है. नाउ एवरीवन, वन बुल्स आई इज ऑलरेडी देयर एंड ये, अगर मैं राउंड वन थ्री में वन बुल्स आई है, राउंड टू में टू है, तो राउंड वन में सिक्स होना पड़ेगा. दिस इज नॉट पॉसिबल बिकॉज टोटल नाइन बुल्स आईज आर देयर. ऑल्टरनेटिवली राउंड वन में थ्री होगा, तो दिस इज पॉसिबल. सो नंबर ऑफ बुल्स आईज आर फोर, टू एंड थ्री. सबको ये बात समझ में आई कि नहीं? सो आई एम मेकिंग हिडन ट्रायल एग्जैक्टली, है ना? आई रिपीट अगेन. सो राउंड टू में नंबर ऑफ बुल्स आईज आर डबल ऑफ राउंड थ्री में बुल्स आईज. सो इफ राउंड वन में वन बुल्स आईज देयर, राउंड टू में टू बुल्स आईज, तो दोनों मिला के थ्री हो गया. रिमेनिंग ऑल बुल्स आईज विल बी इन राउंड वन. बुल्स आई मतलब फाइव का स्कोर. अब देयर टोटल सिक्स पार्टिसिपेंट्स आर देयर, वांगडू इज हैज स्कोर जस्ट फोर, है ना? तो छह लोग तो हो ही नहीं सकते जिन्होंने बुल्स आई किया हो राउंड वन में. राउंड वन में मैक्सिमम बुल्स आईज कैन बी फाइव ओनली. गॉट द पॉइंट सनिध्या? सो दिस पॉसिबिलिटी इज नॉट देयर. सो आई एम राइडिंग, तो इस नंबर को मैं चेंज कर रहा हूँ, है ना? तो ये वाला नहीं है. ओके, तो यहाँ पे नंबर ऑफ बुल्स आईज भी ऑलरेडी दो. तो भाई यहाँ पे राउंड टू तो डिसाइड हो गया. फाइव फाइव फाइव, शाबाश, एक्सीलेंट. सो वी नो राउंड टू इज डन. नाउ राउंड थ्री, राउंड वन और राउंड थ्री के बाकी हम लोग को भरना है, वो देखते हैं. ओके, तो यहाँ तक सब कोई, हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से कर लिया है. कौन से वाले में क्या क्या आएगा, हम लोग अभी फिटिंग करेंगे थोड़ी देर में. तांजी एंड जनेका हैड सेम स्कोर इन राउंड वन बट डिफरेंट स्कोर इन राउंड थ्री. नाउ तांजी और जनेका में इफ यू सी, फाइव कैन बी अ कॉमन स्कोर, ठीक है? एंड तांजी कैन मीन्स जनेका में, सॉरी, ये जनेका जो है उसका स्कोर, दिस कैन बी मल्टीपल ऑफ फोर, थ्री होना चाहिए, तो इट कैन बी आइदर फोर और वन. ये दोनों ही पॉसिबिलिटी है, ठीक है? अब राउंड वन में सेम है, राउंड थ्री में डिफरेंट है. अगर दोनों का वन वन हो जाएगा यहाँ पे राउंड वन में, तो राउंड थ्री में फाइव फाइव होना चाहिए, विच इज़ नॉट पॉसिबल बिकॉज नंबर ऑफ बुल्स आई इन राउंड टू इज, राउंड थ्री इज टू. दैट्स द रीजन दे कैन हैव बुल्स आईज इन राउंड वन ओनली, विच इज़ फाइव. सबको ये समझ में आया कि नहीं आया? एवरीवन, दिस पार्ट इज इट क्लियर? यस नो? ठीक है ना सब कोई? क्योंकि अगर दोनों को फाइव फाइव राउंड थ्री में आता है, तो नंबर ऑफ बुलजाइज इन राउंड थ्री विल बिकम थ्री, विच इज नॉट पॉसिबल. तो यहाँ पे फाइव. अब बाकी जो बचा कुचा स्कोर है, हम लोग उमजा, अभी राउंड वन का सारा बुलजाइज हो गया है ना. उमजा यहाँ पे टू स्कोर करेगा बिकॉज उसका एक ही टू बचा हुआ है. योनिता यहाँ पे टू स्कोर करेगा या करेगी, जो भी है, वॉट एवर द जेंडर इज. ओके, नाउ दे हैव डिफरेंट स्कोर, सो दिस इज वन. सिंस दे हैव डिफरेंट स्कोर, जनेका को यहाँ पे फोर करना पड़ेगा. उमजा का बचा, इस बचा हुआ यहाँ पे फाइव आ जाएगा. तो वी नो ऑल द स्कोर्स एंड दिस इज वॉट वी हैव डन. तो हाइएस्ट स्कोर इज नोन, देन वी नो वॉट इज द टोटल स्कोर ऑफ जनेका, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू. ऑल द क्वेश्चन कैन बी सॉल्व. नाउ हियर दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन एवरी वन इज ना, आई से सम सॉर्ट ऑफ, यू से टूर्नामेंट भी है, क्वांट बेस्ड रीजनिंग भी है ना. सम पीपल कैन से इट्स अ टेबुलर डीआई का क्वेश्चन भी है, मिसिंग डेटा वाला भी, बट इट्स एन अनस्ट्रक्चर्ड एलआर क्वेश्चन बिकॉज यू डोंट गेट दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन नॉर्मल सिचुएशन. वहां यहाँ पे स्ट्रक्चर नहीं, यू टू मेक केसेस एंड सॉल्व, है ना? तो दैट इज वॉट यू नीड टू डू, ठीक है? हाँ चंदन, यस टेल, यू आर सेइंग समथिंग. तो दिस इज वॉट द दिस इज वॉट इज मीनिंग ऑफ अनस्ट्रक्चर्ड एल आर एस. एवरी वन, एम आई ऑडिबल सब कोई? ओके चंदन, यू हैव टू चेक योर ऑडियो. सो सब कोई आइडिया लगा? तो यहाँ पे
दिस इज अ टाइप ऑफ क्वेश्चन आई से इज इजी टू सॉल्व है ना, क्योंकि आप थोड़ा एक से वन से फाइव जा रहे हो, आप लिखते जा रहे हो और आपसे सॉल्व हो रहा है ना, दूसरा इटरेशन नहीं करना पड़ रहा है. बट इफ यू सी वी हैव टू थिंक अ लॉट है ना, वी हैव टू थिंक 20 सम कितना होना चाहिए, हिट एंड ट्रायल कर रहे हैं हम लोग, दो दो तीन बार केसेस बना रहे हैं, तो नॉट एन ईजी क्वेश्चन है ना. बट फिर भी प्रॉब्ली इन द एग्जाम आई विल नॉट सॉल्व दिस क्वेश्चन इन द बिगिनिंग है ना, बिगिनिंग में सॉल्व नहीं करेंगे, रीजन बींग है ना इससे इजी क्वेश्चन मिल सकता है, तो दैट्स द वे आई विल थिंक है ना कि भाई इससे इजी मिल सकता है, तो आई विल सॉल्व दैट टाइप ऑफ क्वेश्चन रादर देन सॉल्विंग दिस. नाउ एक और टाइप देखते सब कोई. ओके चलिए स्टार्ट करते हैं. नाउ दिस इज अगेन केसलेट है ना, वो अनस्ट्रक्चर्ड एरर का केस है, बट दिस वन इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन कंपेयर टू द प्रीवियस वन. आई विल एक्सप्लेन वाई इट्स डिफरेंट एंड हाउ वी आर सपोज टू ट्रीट डिफरेंटली एंड थिंक इसमें अलग से. तो यहाँ पे लिखा हुआ है लोकल ऑफिस ऑफ APB कैब कंपनी इवेल्युएट्स परफॉर्मेंस ऑफ फाइव ड्राइवर्स अरुण ABCDE, दैट्स व्हाट आई विल रीड है ना, पैरामीटर्स P1 to P5. देखिए उनका नाम दे रखा है. बेस्ड ऑन फीडबैक द कस्टमर ऑफिस असाइंस रेटिंग 1 to 5 इन ईच ऑफ दीज पैरामीटर एंड ईच रेटिंग इज एन इंटीजर फ्रॉम अ लो वैल्यू ऑफ 1 to 5. तो क्वाइट सिमिलर टू द प्रीवियस वन. द फाइनल रेटिंग ऑफ अ ड्राइवर इज एवरेज ऑफ हिज रेटिंग इन द फाइव पैरामीटर्स. द मंथली पेमेंट ऑफ अ ड्राइवर हैज टू कंपोनेंट्स, फिक्स कंपोनेंट प्लस फाइनल रेटिंग बेस्ड बोनस. इफ अ ड्राइवर गेट्स अ रेटिंग ऑफ वन इन एनी ऑफ द पैरामीटर्स, सो एवरी वन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वन इन एनी पैरामीटर देन ही इज नॉट एलिजिबल फॉर बोनस. तो वन मिलेगा तो नो बोनस. ठीक है, टू एलिजिबल फॉर अ बोनस ड्राइवर ऑल्सो नीड्स अ रेटिंग ऑफ एटलीस्ट ऑफ फाइव इन एटलीस्ट वन ऑफ द पैरामीटर्स. ओके फॉर बोनस एटलीस्ट वन फाइव. पार्शियल इन इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू रेटिंग्स ऑफ द ड्राइवर्स इन डिफरेंट पैरामीटर एंड मंथली स्ट्रक्चर इज गिवन इन द टेबल बिलो. इन लोग को टेबल में दे रखा है. ठीक है ना, वैसे इतना हम लोग समझ गए, उसके बाद में हम लोग ना ऊपर का कोई इंफॉर्मेशन हम लोग को काम का नहीं है. यू मस्ट बी गेटिंग एन आइडिया ऑल्सो. ठीक है चल, टेबल से दिख रहा है, उसको बाद में सॉल्व करेंगे, पहले देखिए. अरुण और वरुण गॉट अ फाइव इन एग्जैक्टली वन पैरामीटर, तो यहाँ पे ये लोग को वन वन एक बार ही फाइव आया, मैं यहाँ पे वन वन दिया. चंदन गॉट अ रेटिंग ऑफ फाइव इन एग्जैक्टली टू पैरामीटर्स, इसको दो पैरामीटर में आया. दामोदरम के बारे में कुछ पता नहीं है, तो ये हो गया, दोनों हम लोगों ने यहाँ पे डिनोट भी कर दिया. नन ऑफ द ड्राइवर्स गॉट सेम रेटिंग इन थ्री पैरामीटर्स, यहाँ पे भी लिख लेते हैं नो ड्राइवर सेम रेटिंग इन थ्री पैरामीटर्स. तो सेम रेटिंग इन एटमोस्ट टू पैरामीटर, तो ये ध्यान रखना है, सेम रेटिंग एटमोस्ट मतलब मैक्सिमम. तो ये तीनों चीज हम लोग ध्यान रखेंगे, पॉइंट नंबर 1, 2, 3 और वहां पे जो हम लोगों ने अरुण वरुण चंदन के लिए लिखा है. दैट्स इट, इंफॉर्मेशन इज ओवर. आई विल से दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, अगर आपको सब कुछ यहां तक समझ में आ गया है, आर द क्वेश्चन यू शुड बी अटेम्प्टिंग. कुछ यहां तक कर लिया, अब सीखो. देखो हर क्वेश्चन में आपको हम लोग को सॉल्व करना है, बट इफ यू सी यहां तक आपको समझ में आ रहा है सब कुछ, तो बस हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है ना, इट बिकम्स मैथ्स है ना. क्यूए वाला क्वेश्चन है, पहला पढ़ो समझ में आया सॉल्व करो, दूसरा पढ़ो समझ में आया सॉल्व करो, तीसरा पढ़ो समझ में आया सॉल्व करो, अदरवाइज चिल है ना. तो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन वेयर यू हैव वेरी लिमिटेड, मीन्स वी हैव जस्ट सिक्स क्राइटेरिया, जो अरुण वरुण चंदन का रेटिंग्स एंड पॉइंट नंबर 1, 2, 3 जो हम लोगों ने यहाँ पे डिनोट किया है, दीज आर द थ्री सिक्स क्राइटेरिया विच वी हैव टू कंसिडर. दैट्स इट वाइल सॉल्विंग, वही हम लोग ध्यान रखेंगे. ओके दामोदरम डज नॉट गेट बोनस, व्हाट इज द मैक्सिमम पॉसिबल रेटिंग फॉर हिज रेटिंग. अब दामोदरम को बोनस नहीं मिल रहा है, मतलब क्या होगा, एक बार तीन तो है, किसी एक में वन आ गया, दो बार पांच पांच आया और चार आया, उसको बोनस नहीं मिलेगा. मैक्सिमाइज करना रेटिंग मतलब पांच पांच पॉइंट्स देना है ना,
पांच पांच पॉइंट देना है, बट एक में जीरो, एक में वन करना पड़ेगा. तो दैट इज द वे वी आर सपोज टू थिंक. सो इफ यू एड दीज नंबर्स कितना हो जाएगा 18. सो मैक्सिमम कितना 3.6. ऑल्टरनेटिवली क्या हो सकता है, देखो अगर हम लोग इसको दो बार फोर फोर, फिर एक बार दो बार तीन और दो देंगे, तब कितना सम आ रहा है, तब सम आ रहा है 16, विच इज लेसर. मैक्सिमम कितने किस केस में हो सकता है, जब हम लोग फाइव फाइव कर रहे हैं. तो दैट्स द रीजन आंसर इज ऑप्शन वन. सिंपल क्वेश्चन. इमाम गेट्स अ बोनस, व्हाट इज द मिनिमम पॉसिबल वैल्यू फॉर हिज रीडिंग. इमाम को बोनस मिल रहा है, एक टू है, बोनस मिलने के लिए फाइव होना जरूरी है, वन नहीं हो सकता. तो अब क्या हुआ, बाकी सब कम कम क्या हो सकता है, टू दो बार दे दो, थ्री दो बार दे. दिस इज द ओनली वे पॉसिबल. टोटल इज 15, 15 बाय 5 इज 3, दैट्स इट. सबको ही समझ में आया क्वेश्चन नंबर 5 6? नाउ यू कैन नॉट गेट एनीथिंग इजियर देन दिस. प्रॉब्ली मैथ्स में ऐसा क्वेश्चन नहीं आता यार, इतना इजी तो है ना. तो की थिंग इज, जिसने ये सेट अटेम्प्ट कर लिया और कर रहा है और तुमने ये अटेम्प्ट नहीं किया है, तो बॉस मार्क कार्ड इतना है, कंपटीशन इतना है कि यू लूज ऑन. तो दैट इज द रीजन यू नीड टू रीड ईच एंड एवरी सेट. एंड सेट पढ़ने के बाद में यहाँ तक देखो, है ना, हम लोगों ने पढ़ा, सब कुछ समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, एबीसी का सब कुछ समझ में आ रहा है. यहाँ तक देखा 6 पॉइंट्स ही है, बस उसको करना है. यू शुड बी फीलिंग हैप्पी, एकदम एक्साइटेड, ओ आई विल डू इट. हाँ, दैट्स एक्साइटमेंट शुड लेवल शुड बी देयर. तो एक्साइटेड हो गए एकदम कैमली सॉल्व कर. सेवन, इफ ऑल फाइव ड्राइवर्स गेट बोनस, व्हाट इज द मिनिमम पॉसिबल वैल्यू ऑफ मंथली पेमेंट दैट अ ड्राइवर गेट्स. अब सबको बोनस मिल रहा है, तो हम लोग सबका एक काम करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए थोड़ा सा जगह बनाना पड़ेगा. आई राइट इधर, मैं इंक बदल देता हूँ ताकि सेवन के लिए थोड़ा सा जगह बना दिया. तो ए को क्या हो सकता है, ए विल गेट फाइव वंस, एक बार चार है. हम लोग को मिनिमम पॉसिबल उसको रेटिंग देना है, तो क्या करना पड़ेगा, दो बार दो दो और तीन. ठीक है, टोटल इफ यू सी सम ऑफ दिस इज 9 प्लस 7 इज 16, 16 इंटू 250 प्लस 1000, 16 इंटू 250, सॉरी 16 नहीं, ये डिवाइड बाय 5 ही होगा. तो ये हो जाएगा कितना, 1800. बरून इसको भी पांच एक बार आएगा, बाकी रेटिंग एक बार तीन आ चुका है, बाकी रेटिंग टू टू थ्री. ठीक है, सम ऑफ दीज नंबर्स इज 15, तो 15 बाय 5 इंटू 200, विच इज अगेन 600 प्लस 1200, 1600. इसमें थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ रहा है, बट सिंपल कैलकुलेशन, बहुत ज़्यादा नहीं है. चंदन को दो बार पाँच आया है, एक बार दो आएगा, एक बार तीन आएगा, बिकॉज वी आर मिनिमाइजिंग. सम इज 17, 17 बाई 5 इंटू 100 प्लस 1400, तो ये हो जाएगा हम लोगों का 2340, तो 1740. डी, दामोदरन को एक बार पांच आना पड़ेगा, बाकी तीन तीन दो दो, 15 बाय 5 इंटू 150, विच इज 450 प्लस 1300, 1750. ना मोटा मोटी इफ यू सी, इफ यू सॉल्व टिल हियर, देन ऑल्सो यू कुड हैव मार्क्ड ऑप्शन फोर. रीजन बी यू कैन नॉट गेट, यहाँ पे 1800 था क्या, सॉरी हो, एक तो वही गड़बड़ लगा, 1800. ई देखते, टू टू टू, थ्री थ्री फाइव, 15 बाय 5 इंटू 200 विच इज 600 प्लस 1100 विच इज 1700. सो मिनिमम इज 1700 विच इज फॉर इमान. एवरीवन अंडरस्टूड? तो दैट इज व्हाट वी आर सपोज टू डू. ठीक है सबको ही? ओ सबसे मिनिमम 1700 आया है. नाउ सेम वे व्हाट वी हैव डन इन क्वेश्चन नंबर सेवन, एग्जैक्टली ऑपोजिट. व्हाई वी आर डिवाइडिंग, बिकॉज
ये है ना, यहाँ पे लिखा है ना, वेट अ सेकेंड, आई जस्ट, ये मंथली पेमेंट इज अ फाइनल रेटिंग बेस्ड बोनस है ना, फाइनल रेटिंग इज एवरेज ऑफ हिज रेटिंग इन फाइव पैरामीटर्स। ओके, इफ यू सॉल्व 5 और 6 तब से आइडिया लगी क्या होगा, 5 से डिवाइड करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 के लिए नाउ वी हैव टू मैक्सिमाइज, क्वेश्चन नंबर 8 मैक्सिमाइज करने के लिए, फॉर अरुण 5 4 4 3 3, ठीक है, दीज आर रेटिंग्स ना। सो इफ यू सी द सम ऑफ दीज इज 19, 19 बाय 5 इंटू 250 प्लस 1000 है ना, तो दिस इज द वे वी विल सॉल्व एंड कैलकुलेट इट। ओके, आई थिंक आप मीन्स ये सॉल्व करें या आगे चल, मतलब काम चल जाएगा है ना, तो दिस विल बी 1000 एंड 1950 है, तो 1950 आ जाएगा ये। बी के लिए सिमिलरली विल राइट 15 एंड सेम 19 बाय 5 ही रहेगा, 19 बाय 5 इंटू 200 प्लस 1000। नाउ थोड़ा टाइम बाद में वी कैन गेट द आइडिया ना कि रेटिंग भी सिमिलर सिमिलर ही आएगा सबका है ना, तो 1760 हो जाएगा वो, तो बी 1760 नहीं, 1200, 1960। नाउ फॉर सी 5 2 बार है, 1 बार 2 है, बाकी दोनों 4 4 होना चाहिए विच इज 20, तो 4 इंटू 100 इज 400 एंड 1800 हो जाएगा। फॉर दामोदरन इट विल बी 5 5 3 4 4, द टोटल इज 21 बाय 5 इंटू 150 प्लस 1300 विच विल गिव अस 1930 टाइप्स। ठीक है, तो 1960 अभी तक तो मैक्सिमम चल रहा है। नेक्स्ट ई, ई के लिए एवरीवन 2 है, देन वी कैन सेम सी के जितना रेटिंग आ जाएगा ना, 4 4 इंटू दिस इज 1900 हम लोग को विल गेट दी, सो अमोंग द ऑप्शन विल गेट 1960। तो इफ यू सी क्वेश्चन नंबर 7 एंड 8 वर बिट लेंथी बट स्टिल दीज आर बोनस क्वेश्चन, इतना जल्दी भी हो जाएगा तो बहुत चलेगा। सो हियर वी डिड नॉट रिक्वायर टू मेक एनी इफ यू सी स्ट्रक्चर, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि फालतू में कुछ करने का नहीं है, जस्ट क्राइटेरिया अप्लाई अप्लाई करने का। तो आई थिंक आइडिया लगा होगा ना, दिस इज समथिंग विच आई थिंक वी हैव सॉ, मीन्स सिमिलर क्वेश्चन मैंने फील कैट में भी दिया था, तो एक बार इसको पढ़ो, सब कोई पढ़ते हैं। तो सबसे पहले है ना, इसको पढ़ के हम लोग को आइडेंटिफाई करना है कि करना क्या है, इस क्या स्ट्रक्चर बनाना है ना। तो एवरीवन लेट्स रीड द क्वेश्चन फर्स्ट है ना, ए बी सी डी ई एफ जी आर 7 पीपल इन अ टाउन, एनी पेयर ऑफ देम कैन बी, कुड बी स्ट्रेंजर एक्वेंटेंस और फ्रेंड, ऑल रिलेशनशिप आर म्यूचुअल, अमुदा इज अ फ्रेंड ऑफ भरत भारतन, देन बी इज ऑल्सो फ्रेंड ऑफ अमुदा, सिमिलरली इफ अमुदा इज स्ट्रेंजर टू भारत, देन भारत इज स्ट्रेंजर टू अमुदा, मतलब ए और बी का जो रिलेशन है बी टू ए बी होगा। पार्शियल इन्फॉर्मेशन अबाउट नंबर ऑफ फ्रेंड्स एक्वेंटेंस एंड स्ट्रेंजर ऑफ ईच ऑफ दीज पीपल अमॉन्ग इज गिवन इन द टेबल। नाउ इफ यू सी द क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या, हु आर गौतम्स एक्वेंटेंसेज, किस किस का सेम टाइप ऑफ रिलेशन है, तो हम लोगों को बॉस करना क्या है, वी हैव टू मेक अ टेबल ऑफ 7 बाय 7, दैट इज समथिंग विच इज इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि कब क्या करना है ना। इफ यू आर यू डोंट नो क्या स्ट्रक्चर बनाना है तो गड़बड़ हो जाएगा, दैट्स द रीजन आई हैव टोल्ड यू अर्लियर ऑल्सो कि स्ट्रक्चर बनाना है, क्या बनाना है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वंस यू अंडरस्टैंड दैट
then only you will be able to solve first, है ना. तो वी हैव टू मेक 7x7 का एक स्ट्रक्चर. तो वील मेक टेबल ऑफ 8x8. तो थ्री टाइप ऑफ रिलेशनशिप आप एफ ए एस है ना, तो हम लोग लिख लेते ए बी सी डी एफ जी. ए बी सी डी ई एफ जी. एवरीवन, नाउ इफ यू सी अमूजा के केस में देर आर टोटल 7 पीपल, खुद को काउंट नहीं करेंगे ना, तो यहाँ पे सब जगह अपना अपना वाले में क्रॉस लगा दो. ऑल दो इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन ओनली वन डायगनल के नीचे वाला करने से काम चल जाएगा बिकॉज ऑपोजिट रिलेशन विल बी ट्रू, बट इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन आई वुड लाइक टू यूज द अदर फॉर्मेट ना. क्यों करेंगे वो बाद में बताते हैं. अमुदा देखो, नंबर ऑफ फ्रेंड्स 1 होना चाहिए क्योंकि टोटल 6 लोग ही है ना. तो अमुदा के 6 फ्रेंड, एक फ्रेंड है, एक एक्वेंटेंस है और 4 स्ट्रेंजर. बाकी गौतम के लिए भी 1 फ्रेंड है, 3 एक्वेंटेंस है और 2 स्ट्रेंजर है. दैट इज वॉट वी हैव ऑलरेडी डन. एवरीवन, अमुदा भारत एंड चंद्रन आर म्यूचुअल स्ट्रेंजर्स. अमुदा विद भारत स्ट्रेंजर, चंदन इज ऑल्सो स्ट्रेंजर, इधर भी स्ट्रेंजर स्ट्रेंजर, चंद ये भी भारत और चंद्रन स्ट्रेंजर स्ट्रेंजर. तो हम लोगों ने यहाँ पे स्ट्रेंजर स्ट्रेंजर चिपका दिया, ठीक है. एस एस, तो दिस इज टोटली यूज्ड. अमुदा धीरे सॉरी दिनेश ए डी एफ आर फ्रेंड्स ऑफ ई. ई के फ्रेंड्स कौन कौन है, ए डी एंड एफ. सिमिलरली इधर वाले पे में भी देखेंगे ए डी एंड एफ. ओके, तो एटलीस्ट 3 फ्रेंड्स तो है ई के, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, वी डोंट नो, है ना. चंद्रन एंड चंद सी एंड जी आर फ्रेंड्स, सी एंड जी आर. ठीक है, तो दिस कोटा इज ऑलरेडी ओवर, दिस कोटा इज ऑलरेडी ओवर बिकॉज एफ का भी फ्रेंड आ गया है. ठीक है, एवरी फ्रेंड ऑफ अमुदा इज एक्वेंटेंस टू बी. सो ए का जो भी फ्रेंड है वो एक्वेंटेंस टू बी है, तो यहाँ पे एक्वेंटेंस हो जाएगा. ओके कूल, एवरी एक्वेंटेंस ऑफ भारत बी इज फ्रेंड ऑफ, तो दूसरा रिलेशन भी ट्रू होगा. मतलब ए का जो फ्रेंड है वो बी का एक्वेंटेंस है, तो ये जो सेम ये वैल्यू है वो इधर आ जाएगा, ये वैल्यू इधर आ जाएगा, तो इधर भी 4 स्ट्रेंजर. ठीक है, दिस इज डन, दिस इज ऑल्सो डन. नाउ वी हैव टू आइडेंटिफाई कि किसके साथ में स्ट्रेंजर होगा. ठीक है, एवरी फ्रेंड ऑफ भारत इज एक्वेंटेंस, तो ये दोनों हम लोगों ने लिख दिया यहाँ पे, हम लोग को अप्लाई करना है. तो यहाँ तक हम लोगों ने फिल कर दिया है. अब दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट डी एंड ई इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बोथ आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज ऑन योर डिटरमाइंड कि हम लोग कैसे सॉल्व कर पाएंगे नहीं करेंगे. सो इफ ए और बी में जो भी क्या कहते हैं, ए का फ्रेंड है वो बी का एक्वेंटेंस है, जो बी का फ्रेंड है वो ए का एक्वेंटेंस है. गौतम के बारे में देखते हैं, गौतम जो है दैट इज फ्रेंड विद सी. ठीक है, इफ ही इज एक्वेंटेंस विद ए और बी, तो आपस में उनका जो है एक फ्रेंड और एक स्ट्रेंजर हो जाएगा. ठीक है, तो इसका मतलब इन दोनों में रिलेशन सेम ही होना चाहिए ना, तो इसके साथ में दोनों स्ट्रेंजर है बिकॉज दिस क्या कहते हैं, गौतम कैन नॉट बी फ्रेंड विद एनी वन. इफ ए इज फ्रेंड विद जी, ठीक है, तो इट विल बी एक्वेंटेंस विद बी. इफ ए इज एक्वेंटेंस विद बी जी, दूसरे से फ्रेंड होना पड़ेगा. गौतम का जी का फ्रेंड का कोटा इज ओवर, सो वो स्ट्रेंजर ही रहेगा दोनों. सिमिलरली एफ का कोटा इज ओवर, सो इधर भी क्या रहेगा, स्ट्रेंजर, तो ये भी स्ट्रेंजर स्ट्रेंजर. सबको ये बात समझ में आई कि नहीं, फिर से रिपीट. इफ
जी इज एक्विंटेंस विद एनी वन ए बिटवीन ए एंड बी, दूसरे से फ्रेंड बन जाएगा, है ना। सो थिंग इज ए, बट उसका जो है फ्रेंड का कोटा इज ओवर, तो वो एक्विंटेंस भी नहीं हो सकता। फ्रेंड तो हो ही नहीं सकता, एक्विंटेंस भी नहीं पॉसिबल है, तो ओनली पॉसिबिलिटी इज स्ट्रेंजर। नाउ देयर इज ओनली वन वैल्यू लेफ्ट फॉर दिस थिंग ए एंड बी विच इज डी। डी ए उसका एक्विंटेंस हो जाएगा, इधर फ्रेंड हो जाएगा। तो इधर हम लोग एक्विंटेंस लिख लेते हैं और बी के साथ में ये फ्रेंड। तो हम लोगों ने काफ़ी कुछ फिल कर दिया है, ठीक है, यहाँ तक हम लोग का सो हो गया ना। ओके, यहाँ तक एवरीवन अंडरस्टूड? यस, नो, किसी को डाउट सो फार? नाउ इफ यू सी, वी स्टिल हैव सबका, हम लोग को एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन निकालना पड़ेगा, है ना। इफ यू सी क्वेश्चंस आर 9, 10, सब में पूछ रहा है कौन एक्विंटेंस है, कौन जी स्ट्रेंजर है ना। तो इसका मतलब है वी नीड टू डिग डीप। नाउ दिस इज द पॉइंट वेर यू डिसाइड वेदर यू वॉन्ट टू गो फर्दर और नॉट। आई विल जस्ट सी हाउ मेनी पॉइंट्स आर लेफ्ट, है ना, कौन कितना डेटा पॉइंट्स मेरा बचा हुआ है ना। तो हम लोग देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 पॉइंट अभी भी बचा हुआ है। तो देखते हैं एक बार फिर से हम लोग कुछ कर सक पाएंगे। तो ए बी सी मीन्स ए बी सी आर म्यूचुअल स्ट्रेंजर्स, तो हम लोगों ने ऑलरेडी फिल कर रखा है। तो सेकेंड थिंग वी नीड टू यूज दिस टेबल, है ना। तो ए और बी का पूरा टेबल का हम लोगों ने एंट्री फिल कर दिया, ठीक है। जी के टर्म में आता है, जी का स्ट्रेंजर दोनों हो गया, मतलब बाकी सबसे जी क्या है, एक्विंटेंस। डी से ई से एफ से, डी से ई से एफ से, तो ये भी फिल हो गया। तो दिस इज ऑल्सो एवरीवन, ओके। तो ये हम लोगों ने फटाफट से कर लिया। सबको ये समझ में आ रहा है यहाँ तक, है ना। नाउ नेक्स्ट थिंग इज, ओके, यहाँ तक हो गया फनी के साथ में। ओके, सो ए इज ओवर, बी इज ओवर, सी के देखते हैं। सी के एक फ्रेंड है जी, डी एफ के साथ में क्या रिलेशन हो सकता है हम लोग को देखना है ना। दिनेश 2 है यहाँ पे, फनी यहाँ पे वन है। सी के फ्रेंड्स जो है, सी का एक फ्रेंड है, ठीक है, और एफ का भी एक फ्रेंड है। नाउ इफ यू ऐड दीज टू, सबको ही हम लोग फ्रेंड को ऐड करेंगे, तो यहाँ पे वन वन चल जाएगा ना। ई के 3 फ्रेंड्स हैं, तो ई के मिनिमम 3 फ्रेंड्स हैं, यहाँ पे वन वन है। नाउ एवरी वन अंडरस्टैंड, सम ऑफ फ्रेंड्स, सम ऑफ एक्विंटेंस, सम ऑफ स्ट्रेंजर्स, दीज वैल्यूज हैज टू बी, हैव टू बी इवन नंबर्स। क्योंकि अगर ए बी से फ्रेंड है तो बी ए से फ्रेंड है, तो हम लोग का ये सम जो है इवन नंबर होना चाहिए, तो किसी में एक में एक्स्ट्रा हम लोगों का ऐड होना पड़ेगा, ठीक है। एवरीवन, यस नो ना, 1 मिनट, हम लोगों ने यहाँ पे फिल नहीं किया है। बी स्ट्रेंजर, सॉरी, ई जो है वो इससे स्ट्रेंजर है, ये हम लोगों ने फिल नहीं किया था, ठीक है। तो ई यहाँ पे एक स्ट्रेंजर भी हम लोग को मिल गया है, तो बी इज स्ट्रेंजर, दिस इज ऑल्सो ओवर, ठीक है। नाउ सी से हम लोग को रिलेशन देखना है विद ई, ठीक है। तो सी से रिलेशन बाकी है, बाकी हम लोगों को यहाँ पे एक एक्विंटेंस मिल गया है जी के साथ में ना। सो इट देर इज एक्स्ट्रा विल एड, अदरवाइज विल सब्ट्रैक्ट, ठीक है। नाउ सी के साथ में 2 स्ट्रेंजर्स यहाँ पे हो गए, हम लोग अगेन देखते हैं, ठीक है। एफ के साथ में स्ट्रेंजर्स 2 है, तो वन मोर स्ट्रेंजर वी नीड टू ऐड। तो यहाँ तक सब कोई, वी हैव डन ऑलमोस्ट सर्टेन थिंग्स। नाउ अगेन हम लोग को थोड़ा और, वी हैव टू डिग डीपर, देन ओनली वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन एवरीवन। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, अब हम लोग देखते हैं सी के बारे में। सी का 2 स्ट्रेंजर है, इसका एक्विंटेंस कौन है हम लोग को अभी तक नहीं पता, ठीक है। सी का एक्विंटेंस कैन बी डी, ई या एफ, इन तीनों में से एक एक्विंटेंस हो सकता है, ठीक है। एफ का एक्विंटेंस हम लोगों को अभी तक, सॉरी, ई का एक्विंटेंस मिला नहीं है ना। डी के केस में देखते हैं, डी के केस में जो हम लोग को एक एक्विंटेंस, 2 एक्विंटेंस मिल गए इसके, डी के 2 फ्रेंड है, तो यहाँ पे 2 फ्रेंड हो जाएगा।
इसका मतलब देखो हम लोग के सारे इवन नंबर्स आर डन, तो नंबर ऑफ फ्रेंड्स आर फिक्स एवरीवन, ठीक है। डी के दो फ्रेंड्स है, डन। सी के एक फ्रेंड है, ये भी डन। मतलब हम लोग यहाँ पे बाकी एंट्रीज फिल कर सकते हैं, ठीक है। सो चंदन इज स्ट्रेंजर्स विद रिमेनिंग टू, एस एस, ठीक है। सॉरी, एक एक्वेंटेंस कहाँ पे वो हम लोग को देखना पड़ेगा चंदन का, ठीक है। तो ये फोर है एवरीवन। दिनेश इज एक्वेंटेंस है टू पीपल, सो दिनेश दो लोगों से स्ट्रेंजर है, तो यहाँ पे एक स्ट्रेंजर हो जाएगा सी के साथ में और एफ के साथ में भी स्ट्रेंजर होता है। ओके तो फनी का हम लोग का तीन स्ट्रेंजर हो गया है। तो इफ आई पुट थ्री हियर एवरीवन, एवरीथिंग इज बैलेंस्ड आउट नाउ। ऑल इवन नंबर्स आ रहे हैं, यहाँ पे टू नंबर्स हो जाएगा, एक्विंटेंस टू रहेगा, सो आई पुट टू हियर। ओके, सी का एक्विंटेंस भी मिल गया हम लोग को विच इज एफ, दैट मीन्स रिमेनिंग आर स्ट्रेंजर्स। सो थिंग इज एवरीवन, द सेकेंड पार्ट वॉज हम लोगों को वी हैड टू थिंक, हिट एंड ट्रायल करना था यहाँ पे जाए लुकिंग कि कितना डी का स्ट्रेंजर है, और ये चीज भी देखना था कि नंबर शुड हैव बीन इवन। सो इफ यू आर मीन्स आफ्टर डूइंग द फर्स्ट राउंड यू आर कॉन्फिडेंट कि यू कुड सॉल्व द सेकेंड राउंड, देन यू कुड हैव गॉन फॉर इट। अदरवाइज अगेन दिस इज अ ट्रिकी क्वेश्चन डोमेन, जहाँ पे आपको चमकता नहीं चमकता वो मैटर करता है। सो दैट इज वेयर यू हैव टू डिसाइड वेदर यू वॉन्ट टू गो अहेड और। एवरी वन अंडरस्टूड दिस पॉइंट? सब कोई? फिर से आई रिपीट, एक राउंड के बाद में हम लोग क्या क्या लिख रहे हैं, आई जस्ट रिपीट एवरीवन ना। इफ यू सी डी के दो फ्रेंड्स हैं हॉरिजॉन्टली, इफ यू सी डी के दो फ्रेंड्स हो गए, ठीक है। ई के थ्री फ्रेंड्स हैं, इफ यू सी द सम, है ना। एस का वन फ्रेंड है, ना इफ यू एड एवरीथिंग, एवरीथिंग इज इवन, मतलब वी आर ऑन राइट ट्रैक। ओके, एक्विंटेंस जो है सी का कौन हो सकता है, अब उसको देखने के लिए हम लोग को डी के साथ में दो एक्विंटेंस होना चाहिए। डी के दो एक्विंटेंस आर ए एंड जी, बाकी दोनों स्ट्रेंजर हो जाएंगे। तो सी के साथ में डी स्ट्रेंजर, एंड एफ के साथ में भी डी इज अ स्ट्रेंजर। कमिंग बैक टू हम लोगों का ई, ई इज एक्विंटेंस विथ टू पीपल एंड फ्रेंड्स विथ थ्री, है ना। स्ट्रेंजर ई जो है बी के साथ में स्ट्रेंजर होगा, मतलब बाकी दोनों के साथ में एक्विंटेंस हो जाएगा। तो सी के साथ में एक्विंटेंस है ई, तो सी का एक्विंटेंस का भी कोटा ओवर। रिमेनिंग फोर आर स्ट्रेंजर्स, सो दिस इज स्ट्रेंजर हियर। एफ के साथ में स्ट्रेंजर है सी और इधर भी स्ट्रेंजर है। नाउ द सेकेंड राउंड आई व्हेन आई एम सॉल्विंग आई ऑलरेडी नो कि क्या करना है, इसलिए आई कुड डू फास्टर। बट जब एग्जाम में सॉल्व कर रहे हो तो यू वो द लॉजिक आना दिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, दैट्स द रीजन यू नीड टू टेक दैट कॉल ना। नाउ विद दिस टेबल यू कैन ईजिली सॉल्व हु आर दी हु आर गौतम्स एक्विंटेंस। गौतम्स एक्विंटेंस कौन है? डी एफ। विच ऑफ दीज प्लेयर्स पेयर्स हैव सेम रिलेशनशिप? ए जी ई एफ। ए जी स्ट्रेंजर, ई एंड एफ आर फ्रेंड्स, सो नॉट करेक्ट। बी सी एंड डी, बी सी इज स्ट्रेंजर, बी सी आर स्ट्रेंजर एंड डी एंड ई आर फ्रेंड्स, नॉट सेम। सी एंड डी जी, सी ई एंड सी एंड ई आर एक्विंटेंस, डी एंड जी आर ऑल्सो एक्विंटेंस, सो दिस इज करेक्ट। हु इज एक्विंटेंस ऑफ अमुदा? अमुदा का एक्विंटेंस इज डी। हु इज एक्विंटेंस ऑफ चंद्रन? चंद्रन का एक्विंटेंस इज ई। हाउ मेनी फ्रेंड्स डज आई हैव? आई हैव वन टू थ्री फ्रेंड्स। हाउ मेनी फ्रेंड्स आर, हाउ मेनी पीपल आर आइदर फ्रेंड और फ्रेंड्स ऑफ ए, जो भी है ई, तो थ्री तो पक्का से है। नाउ ए का फ्रेंड कौन है? ए का एक ही फ्रेंड है, तो वो एक्स्ट्रा कोई फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड नहीं। डी का कितना फ्रेंड्स है? डी का एक फ्रेंड तो ई है और देयर इज वन मोर फ्रेंड विच इज जी, सो वन मोर ऐड हो जाएगा, सो फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड में एक ऐड हो जाएगा। एफ का, एफ का देयर इज ओनली वन फ्रेंड,
So no more is counted. So total is 4. So I hope you guys understood what you need to do. Okay, so I'll come back to this slide again. Sab koi? So the stakes are very high of if you are choosing a wrong set. Stakes are not high if you are means कि आप ना इजी वाला मिस कर जाओगे तब भी आप यू कैन कम बैक लेटर, बट इफ यू आर चूजिंग अ डिफिकल्ट सेट यू आर गोइंग इन अ टेरिटरी जहाँ पे आप फंस सकते हो. तो आई एम कमिंग बैक टू दिस अगेन. व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड अगेन कि 95 परसेंटाइल लाने के लिए आपको बस 8 क्वेश्चन सॉल्व करना है. ठीक है, 99 करने के लिए प्रॉब्ली यू हैव टू सॉल्व 11 क्वेश्चन ना आउट ऑफ 20 क्वेश्चन आई एम टॉकिंग अबाउट. सो इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज इट्स 50% ना. दिस लास्ट ईयर नंबर ऑफ क्वेश्चन वर लेसर है ना. सो आई एम अज्यूमिंग अगर इस बार 3 आवर्स का पेपर होता है तो फिर 1 1 आवर होगा तो 32 क्वेश्चन आएंगे. देन अगेन इट विल कम बैक टू 50% स्कोर करना पड़ेगा है ना. सो एवरी वन दैट इज वॉट यू नीड टू कीप इन माइंड. अनस्ट्रक्चर्ड एलआर जो है मोस्ट ऑफ द केसेस में यू नीड टू रीड एंड डिसाइड वेदर यू वॉन्ट टू सॉल्व दोज क्वेश्चन और नॉट ना. डोंट हैव टू थिंक कि जबरदस्ती सॉल्व करना ही करना है. सो ऑलवेज टेक दैट कॉल. एंड वन थिंग विच आई हैव टोल्ड यू हाउ डू यू डेवलप दिस विजडम यू नीड टू सॉल्व 150 सेट्स ना. 150 सेट्स कर लोगे तो यू विल स्टार्ट फाइंडिंग कि मीन्स आउट ऑफ 4 सेट्स और 5 सेट यू विल बी एबल टू सी कि 2 सेट बनने लायक है ना. अगर एग्जाम में नहीं तो बाद में तो लगेगा लगेगा बनने लायक. जैसे ये नंबर 150 से 250 होगा प्रॉब्ली यू स्टार्ट सीइंग 2 और 3 सेट्स बनने लगे. तो जैसे जैसे नंबर इंक्रीज हो जाएगा नंबर ऑफ सेट्स यू हैव सॉल्व प्रैक्टिस है ना एंड यू रिमेंबर दीज थिंग्स है ना. ऐसा नहीं है कि सॉल्व करते जा रहा है करते जा रहा है करते यू नीड टू डू दिस थिंग ऑल्सो रिमेंबर. सो रिविजन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. रिविजन ऑफ वॉट वॉट स्ट्रक्चर टू यूज एंड वॉट लॉजिक इज रिक्वायर्ड ये दोनों चीज़ याद आना चाहिए. दैट इज द रीजन आई हैव आस्क्ड ऑल ऑफ यू मेंटेन अ नोटबुक वेयर यू आर राइटिंग फॉर डी आई एन एल आर एनी न्यू थिंग यू आर लर्निंग वेन यू सॉल्विंग अ सेट एनी काइंड ऑफ लॉजिक और स्ट्रक्चर कि तुमने सॉल्व किया और उसमें बहुत टाइम लग गया भाई यार ये तो मेरे को चमका ही नहीं था है ना. जैसे आज की क्लास में ये तो चमका ही नहीं था समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट. और प्रॉब्ली यू सॉल्व किया यहाँ पे बहुत स्टक कर गए थे है ना. इफ ये हिट कर जाता मेरे को लॉजिक तो आई कुड हैव सॉल्व दिस क्वेश्चन फास्टर. तो मेक नोटबुक में वो सारे नोट्स दैट विल बिकम योर रिपोजिटरी ऑफ नॉलेज विजडम एंड देन एक्सप्लिसिटली यूज करोगे तो यू विल बी एबल टू स्कोर वेल. सो विद दिस नोट आई एंड द सेशन. दैट्स ऑल. थैंक यू वेरी मच. गुड नाइट एवरीवन.